गंगा से मिलने वाले प्रमुख नदियों के नाम। इसको याद करने का सबसे आसान जीके ट्रिक है, यशोदा को राम सा कंगन चाहिए। इसमें यशोदा में य से हो जाएगा यमुना, सो से हो जाएगा सोम, दा से हो जाएगा दामोदर। को से आप याद रख सकते हैं कोसी, राम से आप याद रख सकते हैं रामगंगा, सा से आप याद रख सकते हैं शारदा, कंगन में क से आप याद रख सकते हैं करनाली, और गन से आप याद रख सकते हैं गंडक। और चाहिए का कोई भी अर्थ नहीं निकलेगा। वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।